एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं मीनाक्षी, एक नेचुरोपैथ, और आज मैं आपको बताने वाली हूं कफ निरोधक चटनी कैसे बनेगी। जी हाँ दोस्तों, अभी सर्दियां शुरू होते ही हमें कफ, छींके, नाक बहना और बहुत प्रॉब्लम होने लग जाती है। अच्छा, सर्दियां शुरू होती अगर हम ये चटनी बनाकर फ्रिज में रख देते हैं और रोज़ एक एक चम्मच अपनी डेली डाइट में ऐड कर लेते हैं, तो मुझे लगता है आपको कभी भी खांसी की या छींकों की शिकायत नहीं होगी। लेकिन अगर ऐसी प्रॉब्लम आ भी जाती है तो भी आप इसको डेली डाइट में कंज्यूम कीजिए, पूरी फैमिली खाइए। और मैं आपको बता देती हूँ इसमें मुझे क्या क्या चीज़ें चाहिए। सबसे पहले मैंने लिए ये फ्लैक्सीड, यानी कि अलसी के बीज। अलसी के बीज रोस्टेड लिए हैं मैंने, 2 चम्मच मैंने लिए हैं। आप अपनी फैमिली के अकॉर्डिंग चटनी बना सकती हैं। तो 2 चम्मच बड़े वाले फ्लैक्सीड रोस्टेड, और 2 ही चम्मच मैंने लिए हैं ये रोस्टेड तिल, यानी कि सेसमी सीड्स। अच्छा, ये दोनों चीज़ें रोस्टेड होंगी तो ज़्यादा चटनी अच्छी लगेगी। और फ्लैक्सीड कभी भी कच्चे नहीं खाने चाहिए, क्योंकि इसका जो ऊपर का जो छिलका होता है वो बहुत हार्ड होता है, तो वो हमें थोड़ा सा डाइजेशन पावर में दिक्कत दे सकता है। डाइजेस्ट जल्दी से नहीं होता। इसको अगर हम रोस्ट करते हैं तो ये बहुत अच्छे से हमें डाइजेस्ट हो जाता है। तो मैंने लिए 2 चम्मच फ्लैक्सीड रोस्टेड, 2 चम्मच सेसमी सीड्स, एक वॉलनट यानी कि अखरोट, और आधा ग्राम मैंने लिए है हल्दी, जो अभी वेदर में आई हुई है। अगर ये गर्मियों में आपको नहीं मिलती है तो कोई बात नहीं। और आधा ग्राम मैंने लिया है जिंजर। और मैंने लिया है ये कोकोनट, इस तरीके का लेना जिसमें पानी होता है। इसको निकाल के मैंने ये 25 ग्राम्स इसमें से ये लिया है। और थोड़ी सी ली है इसमें मैंने ब्लैक पेपर, यानी कि काली मिर्च, और सॉल्ट लिया है मैंने आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो ये सारी चीज़ों को हमें ग्राइंड करना है और एक चटनी के फॉर्म में लाना है। तो मैंने पहले से ये चटनी बना के रखी हुई है। इस तरीके से ये चटनी बनेगी। आप इसको जितना तीखा खाना चाहते हैं उतनी ही इसमें आप ब्लैक पेपर ज़्यादा डाल सकते हैं, ग्रीन चिली डाल सकते हैं। लेकिन क्या है, अगर हम फैमिली को ये एज ए मेडिसिन देते हैं तो बच्चे जो है ग्रीन चिली नहीं खाएंगे। तो आप इतनी इतनी सी रोज़ अगर बच्चों को अपनी डाइट में शामिल करती हैं तो उनको कभी भी खांसी, ज़ुकाम, साइनस की प्रॉब्लम नहीं होगी। ये जो चटनी है ज़रूरी नहीं है कि आप सर्दियों में ही खाएं, ये गर्मियों में भी खा सकते हैं। वो इसलिए खा सकते हैं क्योंकि इसको हम स्टोर कर लेंगे फ्रिज में। ये जो जितनी भी चीज़ें हैं ये जब पानी में डिप होती है ना तो इनकी तासीर जो है ना वो ठंडी हो जाती है। और गर्मियों में हम इसलिए खा सकते हैं क्योंकि जब ये फ्रिज में रखी रहेगी तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होने वाला है। अभी आप इसको रूम टेम्परेचर पर रखिए, ख़राब नहीं होगी। अपनी डाइनिंग टेबल पर रखिए और एक एक चम्मच सबके खाने के साथ ऐड कर दीजिए। बच्चों को, बड़ों को, किसी को भी दे सकते हैं। तो आपको जैसे पता है कि सेसमी सीड्स जो है इसमें बहुत अच्छा कैल्शियम होता है। अलसी के बारे में क्या कहने, हार्मोन्स को बैलेंस करती है, बहुत अच्छे न्यूट्रिएंट्स इसके अंदर हैं। आपको पता है वॉलनट कितना अच्छा है हमारे घुटनों के लिए, हमारे ब्रेन के लिए। जिंजर हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को क्लीन करती है, आपकी खांसी, ज़ुकाम सभी चीज़ों को क्योर करती है। हल्दी भी बहुत अच्छी है अपनी खांसी ज़ुकाम के लिए। और काली मिर्च अगर आप सिर्फ दूध में भी डाल के पीते हैं तो भी बहुत फ़ायदा करती है। अभी तो मैंने आपकी इसकी चटनी ही बना दी है। तो ये सारी चीज़, कोकोनट के बारे में आप जानते हैं, इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल होता है, हल्का सा ऑयल होता है इसके अंदर। तो वो जब इसके साथ मिलकर आप इसको कंज्यूम करेंगी तो आपको घुटनों का जो पेन है, या आपको ऐसा लगता है कि मुझे घी नहीं खाना है, तो आप ये खा सकती हैं। ये चटनी बनाकर खा सकती हैं। आपकी घी की और उसकी सबकी जो डेफिशिएंसी है वो इससे कंप्लीट हो जाती है। तो कोकोनट को वैसे भी आप अपने डेली डाइट में 25 ग्राम रोज़ खा सकती हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी ये कफ निरोधक चटनी। आप इसे अपनी डेली डाइट में ऐड कीजिए, सभी को खिलाइए, किसी भी एज ग्रुप में खा सकती हैं। और कैसी लगी ये मेरी वीडियो मुझे फिर से बताइएगा। कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स ज़रूर कीजिए कैसी लगी है। लाइक करना मत भूलिए, सब्सक्राइब कीजिए।
थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।